नमस्कार दोस्तों, बीके मोटर में आपका स्वागत है। हमारे पास गाड़ी है अर्टिगा, जो कि ये डीजल वर्जन है। और ये हमारे हाथ में आप देख सकते हैं कि ये टर्बो है, टर्बो का कोर है। ये टर्बो की कोर टूटने की वजह से क्या हुआ कि इंजन ओवर रेस होकर के इंजन ऑयल का कंजप्शन ज़्यादा होकर, और ये सामने इंजन पड़ा हमारे, इधर नज़दीक आना पड़ा, ये इंजन पड़ा है जिसका हमने इंजन ओवरहाल किया है। इंजन ओवरहाल होने का कारण क्या है कि सिर्फ ये टर्बो है। टर्बो इधर देखा बेटा, ये टर्बो का कोर है। टर्बो का कोर ख़राब होने की वजह से इसमें एक पाइप लगा है यहाँ पे पाइप लीक होने की वजह से इंजन ऑयल का कंजप्शन ज़्यादा हो गया और इंजन ऑयल की लाइट आने लगी। कस्टमर ने उस चीज़ को देखा नहीं और देखने की वजह से टर्बो ख़राब हो गया। टर्बो ख़राब होने की वजह से क्रैंक इसका सीज मार गया। अब सीज मारने के कारण हुआ क्या कि पूरा इंजन ओवरहाल हो गया। इस इंजन ओवरहाल में कम से कम 60-70 हज़ार रुपये का कस्टमर का खर्चा आ गया, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि थोड़ी सी लापरवाही और इंजन का क्लस्टर मीटर वगैरह ना देखने का कि क्लस्टर मीटर में कौन सी लाइट आ रही है, क्या नहीं आ रहा। मैं बार बार कहता हूं कि उस चीज़ पे आप लोगों को केयर करना चाहिए। अगर गाड़ी रखें तो खास करके ख्याल रखें कि कौन सी लाइट किस चीज़ का है और कौन सा वार्निंग लाइट किस पर्पज़ से दे रहा है। अब एक छोटी सी ये हमारा टर्बो है, ये टर्बो की वजह से इंजन सीज मार गया। इसका काम क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये लगा होता है हमारे टर्बो के कोर में, ये कोर है। इधर से जितना प्रेशर से, जितना तेज़ से ये घूमता है, जितना तेज़ से ये घूमता है उतनी ही तेज़ी से इधर एग्जॉस्ट निकलता है। इधर से एयर क्रॉस होगा, इधर से एग्जॉस्ट निकलेगा, यानी कि जितना तेज़ एग्जॉस्ट निकलेगा उतना तेज़ ये घूमेगा। ये दोनों का देख सकते हैं आप, इसका पंखा उल्टा है, इसका दूसरी साइड का विपरीत साइड में, मतलब इट मीन्स ऐसे घूमेगा और ऐसे घूमेगा तो एग्जॉस्ट अंदर जाएगा, एग्जॉस्ट बाहर जाएगा और इनलेट अंदर जाएगा, जिससे पुअर पिकअप, ब्लैक स्मोकिंग की दिक्कत है। ये टर्बो का काम क्या है? एक्स्ट्रा पावर, एक्स्ट्रा पावर गाड़ी को पूरा मूव करने के लिए लगा होता है। इसलिए कहता हूँ कि आप लोग अपनी गाड़ी का ख्याल स्पेशल रखें और देखते रहें क्लस्टर मीटर में कौन सी लाइट कैसे आती है। अब ये छोटा सा पुर्जा है, पूरी गाड़ी का नुकसान कर रखा है। अब ये छोटा सा पुर्जा चेंज करने के लिए क्या क्या खोलना पड़ता है वो चीज़ पहले देखना चाहिए था, लेकिन अब काम हो गया, क्या करेगा कोई भाई। बने रहे हमारे साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।